एक घने जंगल में एक शेर रहता था, जिसे अपनी ताकत पर बहुत घमंड था। एक दिन वह नदी के किनारे पानी पी रहा था कि तभी ऊपर आसमान से एक बाज नीचे आया और बोला, शेर भाई, क्या हम दोस्त बन सकते हैं? शेर हंसा, तू तो आसमान में उड़ने वाला एक छोटा सा पक्षी है। मैं जंगल का राजा हूँ। बाज मुस्कुराया और बोला, राजा हो इसलिए तो दोस्ती की पेशकश की है। मैं तुम्हें आसमान से खतरे पहले ही दिखा सकता हूँ, और तुम मुझे जमीन पर भोजन ढूंढने में मदद कर सकते हो। शेर ने सोचा और कहा, बात तो सही है। दोनों ने दोस्ती कर ली।